कि वो 500 मुर्गी में से, बच्चे में से, चूजे में से कितनी मोर्टेलिटी हुई, कितने मरे, और वो कैसे, क्यों मरे, और क्या सीन था? एक दफा मैंने पर्दे नहीं लगाए थे तो 100-150 उस वक्त मर गया था, इकट्ठे ही इकट्ठे बारिश की ही। वजह से? सर्दी लग गई, सर्दी अच्छा, लग गई थी। और मौसम कौन से में डाले थे ये चेत में डाले थे, अच्छा, मार्च में। मार्च उस वक्त में डाले। सर्दी, बारिश आई थी। अच्छा, बारिश की वजह बारिश से सर्दी वजह से लगी। सर्दी अच्छा, लगी थी। तो इधर से बारिश आई, वरना मौसम नॉर्मल था। अच्छा, वैसे नहीं मरने कितने थे। मरे थे? उस दिन 4 दिन के सिर्फ हुए थे, कोई 150 तकरीबन मार गया अच्छा, था। 150 इकट्ठा ही मर गया। फिर अच्छा, एक दफा इनको एक अच्छा, और फिर बीमारी और उसके अलावा भी कोई लेके आए बाद में, नए लेके आए? नहीं नहीं, वो पहले वाले ही हैं, इकट्ठे अच्छा, ही पहले वाले ही हैं। इकट्ठे ही अच्छा हैं। अच्छा, ये बताएं कि जब वो उसके बाद जो है फिर आपने क्या वो पर्दे वगैरह लगाए, या लगाए, और क्या उसके बाद एक प्रिकॉशन हफ्ता किए? कर पर्दे लगाए, और उसके बाद अपना इन बस केयर ही किया है। और हर माह दवाई, जो मेडिसन, एंटीबायोटिक, ट्राइबरसन देते हैं, एंड्रोफ्लक्सासिन देते हैं, फ्लक्सासिन देते हैं। वो देने का क्या तरीका था, पानी में ही दिए? पानी में, वो बर्तन धोकर पानी के 2 लीटर में